ਅਸੀਂ ਖੜੇ ਆ ਠਿਕਰੀ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਪਿੱਛੇ ਸਟੇਜ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਪਿੱਛੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵੀਰ ਜੀ ਜੁੜੇ ਨੇ, ਟੀਚਰ, ਜੋ ਕਿ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ, ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਛ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਇੱਥੋਂ ਜੋ ਪਿੰਡ ਹੈ ਉਹ ਪੇਟਵਾੜ ਗਾਉਂ ਹੈ, ਹਿਸਾਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਮੇਂ। ਇਹ ਜੋ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ, ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ, यह आंदोलन जो पंजाब की धरती से शुरू हुआ था और यह आंदोलन आज जन आंदोलन बन चुका है। इसमें आप देखोगे किसानों के साथ हर वर्ग साथ में है। और ये जो आंदोलन है, कभी आज़ादी का आंदोलन हुआ था, उसके बाद यह आंदोलन हुआ है। आज हमें याद आती है शहीद आजम भगत सिंह की, गुरु गोविंद सिंह की, और उनकी जिन्होंने देश के लिए त्याग दिया, और आज बच्चा बच्चा इस आंदोलन में शामिल है। और हम ये बताना चाहते हैं मोदी सरकार को कि जब तक मोदी सरकार किसानों के काने कानून वापस नहीं लेगी, देश का बच्चा बच्चा सड़कों पर होगा और सरकार को ये कानून वापस लेने पड़ेंगे, हर हाल में लेने पड़ेंगे। इसके लिए चाहे किसानों को कहीं भी जाना पड़े, कितना भी संघर्ष करना पड़े, किसान पीछे नहीं हटेंगे। जिदा कह मोदी सरकार कह रही है, 4 तारीख को फिर मीटिंग रखी गई है, थोनू की लगता भी 4 की बनूंगा? देखिए, जो 4 तारीख की मीटिंग है, ये जो तारीख पे तारीख, सरकार की नीयत सही नहीं है। क्योंकि सरकार चाहती है कि हम किसानों को धीरे धीरे करके ठंडा कर दें, लेकिन जैसे जैसे आंदोलन आगे बढ़ेगा और आंदोलन बढ़ते बढ़ते आप देखोगे, चाहे वो 4 तारीख या कितनी तारीख दे रहे, किसानों का हौसला और ज़्यादा बढ़ेगा। मोदी सरकार को झुकना पड़ेगा, देश का किसान जीतेगा, और ये जो तने से सरकार है इसको अपनी घुटनों पर आना पड़ेगा। ਏਸੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੂਆ, ਜੋ ਕਿ ਟੀਚਰ ਵੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਕੁਛ ਭੈਣਾਂ ਬਣੀਆਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਕਾਨੂੰਨ ਬਾਰੇ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ? ਪ੍ਰੇਮਵਤੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ? ਹਰਿਆਣਾ ਸੇ, ਹਿਸਾਰ ਪੇਟਵਾੜ ਗਾਉਂ, ਪੇਟਵਾੜ ਸੇ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜੇ ਬਣਾਏ ਆ ਮੋਦੀ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਆ? ਜਾਣਦੇ ਜੀ। ਠੀਕ ਆ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਆ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਬਾਰਡਰ ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਠੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਸਾਰਾ ਇੰਡੀਆ ਜੁੜ ਚੁੱਕਿਆ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਬਾਰੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਨੇ? ਕਹਿਣਾ ਸਰ ਇਹ ਕਹਾਂ ਜੀ, ਇਹ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ 3 ਦਿਨ ਦੇ ਇਸਕੇ ਫਾਈਲ ਕਰੋ, ਮਾਰੇ ਲਾਗੂ ਕਰੋ। ਕਾਨੂੰਨ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕੈਂਸਲ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਰੱਦ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ? ਹਾਂ, ਰੱਦ ਕਰੋ ਜੀ। ਦੇਖੋ, ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਤੋਂ ਨੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਘੱਟ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਇਹ ਹੈਗਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਇਹ ਰੱਦ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀਰ ਜੀ ਬਣੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਵੀ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾਓ। ਕੀ ਨਾਮ ਵੀਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰਾਮ, ਮੇਰੇ ਗਾਓਂ ਪੇਟਵਾੜ ਸੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹਮ ਤਿੰਨ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨੋਂ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਹੀ ਆਏ ਹੈ, ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਗਾਓਂ ਸੇ ਸੈਂਕੜੋਂ ਮਹਿਲਾ ਆਈ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹਮਨੇ ਪ੍ਰਣ ਲਿਆ, ਜਬ ਲਗੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਿਸ ਨਹੀਂ ਹੋਗੇ, 6 ਮਹੀਨੇ ਲਗੋ, 6 ਸਾਲ ਲਗੋ, ਇਸ ਭ੍ਰਸ਼ਟ ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਉਖਾੜ ਕੇ ਫੇਂਕ ਦੇਂਗੇ, ਦਿੱਲੀ ਕੀ ਜੋ ਰਾਜਪਥ ਪਰ ਹਮਾਰੇ ਟੈਕਟਰ ਚਲੇਗੇ 26 ਜਨਵਰੀ ਕੋ, ਇਹ ਹਮਾਰਾ ਪੱਕਾ ਔਰ ਫਾਈਨਲ ਫੈਸਲਾ ਹੈ। 26 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਹੈ ਵੀ 26 ਤਰੀਕ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਦੇ ਕੋਲ, ਵੀ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਟਰੈਕਟਰ ਰੈਲੀ ਕਰੋਗੇ? ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਦੀ ਰੈਲੀ ਹੋਗੀ, ਅਬ ਕੀ ਵਾਰ ਪਰੇਡ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਟਰੈਕਟਰੋਂ ਕੀ ਰੈਲੀ ਹੋਗੀ ਵਾਪਸ? ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ, ਫਾਈਨਲ ਫੈਸਲਾ ਹਮਾਰਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਹਰਿਆਣੇ ਵੱਲੋਂ ਫੈਸਲਾ, ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਮਿਲ, ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ ਜੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹਾਂ, ਹਰ ਇਨ ਮੰਤਰੀਆਂ ਕੋਠੀਆਂ ਦਾ ਘੇਰਾਓ ਕਰਾਂਗੇ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਇਨਕੋ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਪਟਕਾਂਗੇ ਕੋਠੀਆਂ ਮਤ। जितने एमपी हैं, एमएलए, जितने भी एमपी हैं, राज्य सभा के हैं, चाहे किसी पार्टी का हो, हम किसी को नहीं बख्शेंगे, सबको बाहर जा पटकेंगे वहाँ से। एक मिनट समझिए। अच्छा, दूसरा हमारा ये प्रश्न है, जो ये ईवीएम मशीन है, ये जो घोटाला है, जो ये एंकर करके अपने धक्के से अपनी सरकार बना रहा है, हमारा इससे ये निवेदन है कि ईवीएम को बंद करके बेल्ट पेपर से चुनाव किया जाए, क्योंकि जो अमेरिका वर्गे भी बड़े बड़े देश हैं वहाँ सब ईवीएम का ये बंद है और बेल्ट पेपर से चुनाव हो रहे हैं, बिल्कुल ईवीएम को बिल्कुल बंद किया जाए। असं भी सरकार को अपील करते हैं भी जो संगत की आवाज़ आ और जरूर सुननी चाहिए, क्योंकि वोटिंग की मशीन की जी विरोधता हो रही है लगातार, तुम देख सकते हो बैल्ट पेपर की मंग द्वारा उठी है, क्योंकि अमरीका के जी मशीन वो रद्द कर चुके हैं, तो मशीन सारिया अखबार से सट्टी, पर मशीन अखबार से सट्टिया हुई साढ़े इंडिया आ गई, वो साढ़े पर थोपिया जा रही हैं, उन्होंने बारे वीर जी ने गल की है। तो एक नौजवान जोड़ा वीर असं गल करते हैं भी, ये भीर साढ़े नाल संजीव जी, माड़ा कैमरा इधर करके दिखायो, मैं बेनती करूंगा संजीव राणा जी इधर कैमरा दिखायो। इस वीर ने कहना वा एक अगन कहना जिन्हों कहते आप भी सौं खा ली, भी जिनी देर बिल रद्द नहीं होंगे उन्नी देर इन्होंने पैर पैर के बच्चे चप्पल नहीं पानी। इस वीर ने आप इन्होंने गल करते हैं, चप्पल दिखाओ नंगे पैर। हाँ जी वीर जी, की नाम है तुम्हारा? मेरा नाम सुरेश है जी, गाँव पेटवाड़ जिला हिसार है जी। मैंने 14 तारीख से अन्न
और चप्पल पहननी छोड़ रखी है। जब लग ये तीनों काले कानून वापस नहीं हो गए, जब लग मैं ना चप्पल पहनूंगा ना मैं खाना खाऊंगा जी। ये जे कैंसल बिल नहीं होते फिर तो आटा क्या बनूंगा? मेरा ये आंदोलन जारी रहेगा जी। लो जी हुण अंदोलन दे विच नवीं तस्वीरां उभर के सामने आई हैं, क्योंकि इन्होंने अन्न ते चप्पल दोनों 14 तरीक तो छड्ड दित्ती हैं। ये कहिंदे वी जिन्नी देर मोदी सरकार बिल नहीं कैंसल करदी उन्नी देर इन्होंने चप्पल ते अन्न मूँह नूं नहीं लाउणा। तो ये बहुत बड़ा एक मैसेज आ मोदी सरकार लई, क्योंकि समझना चाहिए अगे अगे ये जिहड़े अंदोलन दे विच मोदी सरकार लई बहुत ही दिक्कत आने वाली आ, क्योंकि इस किसानां ने सोचा है भी असीं लड़ाई झगड़े तो शांतिमई जिहड़ा ये अंदोलन है चलाउणा, तो उस शांतिमई का कहिंदा ये वरतों करते हुए इन्होंने चप्पल पैर दे विचों ते अन्न दी जिहड़ी हैगी आ वरतों छड्ड दित्ती है। इस करके ये सरकारां नूं सोचण दी लोड़ आ, क्योंकि हुण तक पूरे 45 जिहड़े शहीद इस अंदोलन दे विच हो चुके ने, जिन्हां दीआं वख्खरीआं वख्खरीआं तस्वीरां तुहानूं असीं दिखाईआं ते असीं अपने न्यूज़ पेपर दे विच भी छापदे आं। ते इस करके मैं बेनती करूँगा भी इस अंदोलन दे विचों जिहड़ी आवाज़ उठ के सरकारां तक नहीं जांदी असीं नूं पहुँचा सकीए, ते तुसीं बने रहो डेली लाइव टीवी। बिल्कुल रद्द करना चाह, अपना के लिए लड़ाई कर रहे हैं और अपना हक लेके रहेंगे। हम भी जाट जमींदार इतना पिस गया है किसान भाई, उसको कहीं भी जगह नहीं मिल रही। हमारी खेती है जनिस वो रोड पर पड़ी रही है, कोई बाह नहीं मिलता। गरीब भाई क्या करेगा? नहीं उनके पास कपड़ा रहता है, नहीं उनके पास जूती रहती है। किसान भाई क्या करेगा ये बताओ? उसकी और रद्द करना चाह और सीधा होके ना अपने मान जाएगा और हम लड़ाई झगड़ा बिल्कुल नहीं करते। साढ़े माता जी ने दसिया भी जेडे बिल बिल्कुल कैंसल होने चाहिए हैं, भी कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, असं चाहते असं शांति बिल कैंसल कराने करा के ही हटा।